हेलो फ्रेंड, मैं डॉक्टर जाहिद अली और आप देख रहे हैं डॉक्टर अली लोक सेवा। आज हमारे बीच में एक पेशेंट है। पेशेंट का नाम है केशव, रहने वाले ब्राह्मण गाँव के। ये पेशेंट जो है 1 साल पहले गिरने की वजह से इनका पेल्विक टिल्ट हो गया है। आज इनकी पहली सेटिंग है और इनको पुराना क्रोनिक सर्वाइकल पेन भी है, जिसकी वजह से हाथों में चूटे आते हैं। तो आज पहला सेशन है, हम इनका कैरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट करेंगे। पहले भी देखते हैं इनका। मग हे भाग दुखते हैं तुमच्या? हाँ, हे भाग दुखते। हे त्रास कधीपासून आहे मामा? की आता 5-6 दिवसात व्यवहार आहे. 5-7 दिवसात जे वाढला. वाढला. आणि पडले कधी होते? झालं जरा ओळीच झालं सर. पावसाळ्यात हाँ, श्वास घ्या. हो श्वास घ्या. हो मोकळे सोडा. हो. मोकळे सोडा मामा. मोकळं सर. पेल्विक टेढ़ा होने की वजह से पेशेंट को हैमस्ट्रिंग मसल और कॉट मसल दोनों में पेन है। क्रोनिक सर्वाइकल पेन भी है पेशेंट को। श्वास घ्या मामा. श्वास घ्या मामा. मोकळं सोडा मामा.